तो कैसे हैं आप लोग। जैसे कि आपने देखा ही होगा, मैंने आज थंबनेल में डाला है हाउ टू ऐड SSD और HDD इन ओल्ड लैपटॉप। तो बेसिकली मैं आज आपको बताने वाला हूँ कैसे डेल इंस्पिरियन 15 5000 सीरीज 2000 शुरू करते हैं। हमें इसके बैक पैनल को रिमूव करना पड़ेगा। हमेशा वही बैक पैनल है जिसके नीचे बाकी सारी चीज़ें रहती हैं। पिछली बार की तरह इस बार भी सेम टू सेम प्रोसीजर वही है बैक पैनल रिमूव करने का। सबसे पहले तो इन दोनों नटों को खोलना है, लेकिन उससे भी पहले एक इम्पोर्टेंट काम है जो कि है बैटरी को रिमूव करना। क्योंकि अगर आपने बैटरी रिमूव नहीं की तो हल्की फुल्की पावर से भी आपका सर्किट चल सकता है, जो कि आपके हाथ से आता है और उसे हम डिस्चार्ज कहते हैं। तो जैसे कि देख रहे हैं यहाँ वीडियो में 2 नट है, खोल लीजिए इनको। फिर बैक पैनल को की मदद से रिमूव करिए। थोड़ा जोर लगता है, इससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप देख पा रहे हैं बड़े आराम से बैक पैनल रिमूव हो जाएगा। और हम लैपटॉप के अंदर आ चुके हैं। ये है मेरी तोशिबा की 2100 रुपये की HDD, जो कि 1 टेराबाइट की है। और ये रिबन क्लिप बोलते हैं इसको। HDD भी सेम टू सेम ऐसी ही दिखती है। HDD लगाने के अपने फ़ायदे हैं दोस्तों। अब इस रिबन क्लिप को हम इस क्लिप के अंदर लगाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं लैपटॉप के अंदर क्लियरली मेंशन भी किया हुआ है ऊपर की तरफ। तो मैं कह रहा था कि HDD का जो रीड एंड राइट स्पीड है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होता है। तो अब आप देख सकते हैं HDD तो हमें मिली है, HDD नहीं मिली है। तो हम कैसे लगाते हैं। सबसे पहले वो 4 नट हैं, उनको अलग कर लीजिए, खोल लीजिए। खोलने का काम तो आपको बहुत आसान है। अब हम इसको इन्वर्ट करके लगाएंगे। आप पहले देख सकते हैं ऐसे सीधा नहीं लगता है, इसे उल्टा करके लगाना पड़ता है। और फिर हमें इन चारों नटों को कस देना है। आप देख सकते हैं काम कितना आसान है। इसके बाद हमें उस रिबन क्लिप को उस क्लिप के अंदर लगाना है। देखिए कैसे लगाते हैं इस क्लिप को इस क्लिप के अंदर। बहुत आसान तरीका है।
उसको जस्ट उसके ऊपर अच्छे से इंसर्ट करके रख दीजिए। ऐसे ये रख नहीं पाएंगे आप, इसको इंसर्ट करके रखना पड़ेगा। देखिए कैसे, इसको पकड़िए और फिर अंदर डाल दीजिए बस, और इस क्लिप को बंद कर दीजिए। ख़त्म आपका काम। आपकी SDD या HDD इंस्टॉल्ड हो गई है। अब इस बैक पैनल को लगाना है, जो कि बहुत आसान है। बैक पैनल को एडजस्ट करके लगा दीजिए और फिर दोनों नट कस दीजिए। बेसिकली ये मेथड आपको स्टोरेज एक्सपेंशन में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। अगर आपके पास NVMe ड्राइव भी है तो वो भी बड़े आराम से लगा सकते हैं। फिर बैटरी को लगा दीजिए और आपका काम हो गया है दोस्तों। आपका लैपटॉप में HDD #SDD भी लग चुका है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। और इस HDD लगाने से कंप्यूटर और भी फास्ट होता है, लेकिन हमने HDD एक्सपेंड किया है तो वो भी अच्छा है। अगर दोस्तों पसंद आई होगी वीडियो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। थैंक यू।